आज हम प्राइस रिव्यू करने जा रहे हैं आयुर्वेदिक कफ सिरप का। ये मोनोकॉफ कफ सिरप ग्रीन की ब्रांडिंग में आता है। इसका जो ये पैक है ये 100 ml के पैक में आता है। ये जो डॉक्टर ने हमें कफ में खांसी में सजेस्ट करा था, गले की खराश के लिए, और क्योंकि गले में खांसी आ रही थी, उसके मुंह में खांसी आ रही थी उसके लिए। तो इसमें क्या लिखा है, इफेक्टिव रिलीफ कफ है, मेड फ्रॉम नेचुरल हर्ब से हनी एनरिच्ड कफ फॉर्मूला है, अल्कोहल फ्री रहता है ये। तो अब इसकी प्राइस एंड क्वांटिटी की बात करते हैं। तो इसकी जो क्वांटिटी है एज यू कैन सी ये 100 ml के पैक में अवेलेबल है। और इसका प्राइस मैं आपको दिखाता हूँ। ये आपका जो प्राइस है आपको 80 रुपये में मिल जाता है। अगस्त 2020 की इसकी मैन्युफैक्चरिंग है।